हेलो दोस्तों, मैं श्रीलंका कमर बोल रहा हूँ। ये मेरे पास ये एक समझिए कि 5.1 टाइप का एक लोकल यूनिवर्सल का होम थिएटर आया है। इसमें प्रॉब्लम मैं आपको अभी सुना रहा हूँ। देखिए, हमिंग का प्रॉब्लम है, बूफर या सेटेलाइट स्पीकर से भी, किसी से भी। देखिए, आप सुनिएगा, मैं लाइन देता हूँ, आपको आवाज़ सुनाई दे रहा होगा। बूफर में से हमिंग का प्रॉब्लम आ रहा है और इसके सेटेलाइट से भी है। ये इसका बूफर का सर्किट है, इससे भी हमिंग आ रहा है। और यहाँ पर ये सेटेलाइट स्पीकर का है। ये दो ग्रीन और येलो वायर जो लगा हुआ है, ये आपको सेटेलाइट के लिए आउट है स्पीकर का दो। और ये सर्किट बूफर का है, और इसमें बूफर में भी तो हमिंग है और प्लस सेटेलाइट स्पीकर में भी ज़्यादा हमिंग है। मैंने इस स्पीकर से चेक किया है तो काफ़ी गनगना रहा था, साउंड में गन कर रहा था। मैं आपको इसको भी सुनाने की कोशिश करता हूँ। अब देखिएगा, इसमें कनेक्शन कर दिया हूँ। ये साउंड आप सुना किस तरह का है। मैं इसे प्रॉब्लम निकाल रहा हूँ, ये मुझे कहाँ से मिला है, आपको बताता हूँ कि ये मुझे प्रॉब्लम कहाँ से मिला है। दोस्तों, मुझे ये प्रॉब्लम मिल गया। मैंने कंडेंसर को भी निकाल के चेक किया था, लेकिन कंडेंसर मेरा बिल्कुल ओके था। ये देखिए, मैंने सब पे ओपन किया था। और ये आईसी है, इसका देखिए ये जंपर है, ये और ये ग्राउंड का है। ये इसका ग्राउंड अंदर से सोल्डिंग था, जो मैंने निकाला है वो पूरी तरह से। देखिए, यहाँ पर एक जंपर था, जंपर अभी मैं आपको दिखा रहा। यहाँ पर देखिए J2 लिखा हुआ है, ये जंपर ओपन था दोस्तों। देखिए, अभी एक पिन ऊपर में है निकला हुआ, और ये इसे ग्राउंड नहीं मिल रहा था, तो मैंने ऊपर से ही ग्राउंड दिया है। ये तार भी टूट गया है। अच्छा, ये तार तो लग जाएगा, ये भी अर्थिंग का ही है। और मैं आपको देखिए ये ग्राउंड को जोड़ के दिखाता हूँ। इस आईसी का नंबर भी मैं आपको बता देता हूँ, LM324 है आईसी। देखिए, LM324 है, जिसका J2 यहाँ आप देख सकते हैं, जिसका ये ग्राउंड है, ये टूटा हुआ था, तो मैंने इसे तार से सोल्डिंग कर दिया है। मैं आपको आवाज़ सुना रहा हूँ। ये जो तार टूट गया था दोस्तों, ये मैंने जोड़ दिया, और ये देखिए ये मैंने ग्राउंड दे दिया है इसका। ये देखिए, ये ग्राउंड है पूरा। मैं इसे लाइन देता हूँ, आप स्पीकर की तरफ आवाज़ सुनिएगा। देखिए, ये मेरा सेट ऑन हो गया है। इसमें सिर्फ ग्राउंड का जंपर टूटा हुआ था, और इसका सप्लाई है 12 वोल्ट। और इसमें बूफर के लिए दो मॉसफेट से निकाला है, TIP 4142 है। इसका सप्लाई करीब 27 वोल्ट है। मैं आपको सप्लाई भी दिखा रहा हूँ। ये देखिए, प्लस सप्लाई है, इसका लाइट पर 27 वोल्ट प्लस और 27 वोल्ट माइनस दोस्तों। ये इसका सप्लाई है। ये बूफर के लिए इस्तेमाल किया है, और सेटेलाइट स्पीकर के लिए 17 वोल्ट का है। ये 17 वोल्ट सप्लाई है, इसमें 7265 लगाया हुआ है। मैं इसे इस साइड से टाइट कर देता हूँ, तो मैं आपको आगे से दिखा रहा हूँ। इसमें सेट में मैंने ऑन है। ये इसका आगे से देखिए दोस्तों, यूनिवर्सल का है। मॉडल भी लिखा हुआ है HT4116। अब मैं इसे ब्लूटूथ मोड में है दोस्तों। ये FM हो गया, ऑक्स हो गया, ये ब्लूटूथ में आ गया दोस्तों। ये सेट मेरा बिल्कुल ओके हो गया। इसमें प्रॉब्लम था सिर्फ एक ग्राउंड का, जो आईसी को LM324 को ग्राउंड नहीं मिल रहा था दोस्तों। इसके कारण सेटेलाइट स्पीकर और बूफर में हमिंग का प्रॉब्लम आता था। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी दोस्तों? इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। थैंक यू।